सो हे गाइस, वी आर बैक विथ अनदर वीडियो। आप सभी लोगों का स्वागत है आज के इस वीडियो में। हाँ जी, आप लोगों ने सही देखा है, आज हम जा रहे हैं एक नहीं दो नहीं तीन चीज़ों की अनबॉक्सिंग करने। तो आपको दिखाता हूँ मैं। एक तो कुछ ये है और एक है ये। चलो दिखाते हैं। आज इसमें एलईडी टीवी है या फिर आपने जो थंबनेल में देखा है वही है। सो रख देता हूँ भारी है। जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि हम अभी थोड़ी बहुत और अनबॉक्सिंग करने वाले हैं और बहुत ही मज़ेदार चीज़ों की अनबॉक्सिंग है। तो जाओ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को भी लाइक कर दो और कमेंट करके मुझे बताना कि इसमें जो भी चीज़ की मैंने अनबॉक्सिंग की है वो आपको कैसा लगा और इसके बारे में कोई जानकारी चाहिए तो भी बता देना। अगर ख़रीदना है आपको तो लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, और मेरे को इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लो भाई, कब तक नहीं करोगे कर लो। और हाँ गाइज़, आपके लिए मज़ेदार कंटेंट लेकर आने वाला हूँ मैं और रेगुलर रहूँगा, ये मेरा वादा है आपसे। कुछ टाइम लग जाता है चीज़ों को अरेंज करने में, उसके लिए सॉरी, बट कोई बात नहीं, अब रेगुलर है। बिना टाइम वेस्ट किए चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मुझे तो एक्साइटमेंट हो रही है इसको अनबॉक्स करके देखने की। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहली चीज़ अपनी ये रही और दूसरी चीज़ ये रही इतनी बड़ी। तो चलिए अनबॉक्सिंग करने पहले छोटे वाले शुरू करते हैं। इसको रखते हैं साइड में, हम अनबॉक्सिंग करते हैं। सबसे अच्छी बात अमेज़न की लग रही है ना यार, सभी अब पेपर पे आ गए। मैंने अमेज़न से लास्ट शॉपिंग की थी 2 साल पहले, मुझे इसलिए उसका आइडिया नहीं है ज़्यादा कि पहले ऐसे करते थे। ये खाली, और ये मैंने खरीदा है गोरिल्ला टाइप, जो भी ट्राइपॉड जो बोलते हैं इसको, वही है ब्लॉग वाला। और ये देख सकते हो ये कितने रुपए का है, दिख रहा है, देख लो 299। देख सकते यहाँ पे आपको कंपनी की ब्रांड दे रखी है, उसके बाद दे रखा है देखो यहाँ पे इसको एक्शन कैमरा, इसके साथ साथ आप इसको क्या कहते हो जो मिररलेस कैमरा आता है और जो पहले के कैमरे आते थे, फ़ोन 1 साल की वारंटी। डब्बा खुला हुआ लग रहा है, डर लग रहा है कुछ है। ऐसे स्टेप भी दे रखे हैं, देख सकते हो यहाँ पे 1 kg मैक्सिमम लोड उठा सकता है और नेट वेट 120 ग्राम का है। वाह, ऐसा है 13 इंचेस गोरिल्ला ट्राइपॉड, प्रोफेशनल गोरिल्ला ट्राइपॉड टिगॉट का, ठीक है। और फ्लेक्सिबल मिनी ट्राइपॉड, और तो कुछ है नहीं। इस पर रेट भी नहीं लिखा हुआ इसका कितने का है। चलिए तो इसको हम डायरेक्ट ही खोल लेते हैं। ये रहा। अब इसके साथ मुझे एक ये मिला है, ये, और एक ये वाह, क्वालिटी तो इसकी मस्त है। मैंने इसीलिए तो इसको लिया था। इसको एक बार, अरे भैया ये कैसे खुलता है? अच्छा ये ऐसे देखो गाइस, यहाँ पे ना एक वो दे रखा बटन, इस बटन को आप क्लिक करोगे ना तो ये आप इसको अंदर पुश कर सकते हो, फिर ये लॉक हो गया। अभी चाहे कुछ भी करो नहीं निकलेगा। और मुझे सबसे अच्छी बात इसकी ये लगती है यार, ये ऐसे कहीं भी कैसे भी रख दो, ये कहीं भी देखो खड़ा हो गया, देखा ना आपने, इसलिए इसको लिया है। और हम अपनी दूसरी तरफ, ये टूटेगा तो नहीं टूटेगा नहीं, ये ऐसा ही है। चलो चलते हैं अपनी नेक्स्ट अनबॉक्सिंग की तरफ। ये रहा अपना सेकंड, और ये बहुत बड़ा है। इसके अंदर चेक करते हैं, क्योंकि इसलिए कह रहा हूँ ना, क्योंकि जब मेरे को मिला ना तो कहीं से ना इसकी टेप वगैरह लूज था, जैसे कि यहाँ से है, ये देख सकते हो, यहाँ से है। तो चलो चेक करते हैं ओपन करके कि ये सही माल है या नहीं। और ये भी मैंने बहुत चीप में खरीदा है, ये भी बताऊँगा आपको, ठीक है। तो ये खुलेगा कहाँ से? इधर टेप मार रखा है, पहले टेप को हम अनटेप करते हैं। हार्ड है। ये रहा अपना, और यहाँ से ये ओपन हुआ, उसके बाद ये ओपन हुआ, उसके बाद भैया इसमें है ना मेरे दोनों सामान। ये पेपर, पता नहीं इसमें क्या है ऐसा, और अंदर बिल, 2 बिल है, एक ही जगह से दोनों सामान आया है। पहले सामान निकालते हैं, उसके बाद बिल के बारे में बताऊंगा आपको। एक तो मैंने ये मंगवाया है वायर्ड वाला,
और एक मैंने मंगवाया है ये, और इसके साथ ये भी, ये तो शायद इसी के साथ है। बॉक्स खाली खाली। इसको अब साइड करते हैं। पहले खोलेंगे हम लोग ये, नहीं पहले खोलेंगे हम लोग ये कीबोर्ड, ठीक है। तो इसकी प्राइस मैं बताता हूँ आप लोगों को। ये किसका है, ये रहा, आप लोग देख सकते हो। ये मुझे पड़ा है 429 का। और एक चीज़ और मैंने ट्राइपॉड मंगवाई है, वो मुझे पड़ा है 460 का, दिख रहा है ना। चलो, अब मैंने ये इसलिए मंगाया ना क्योंकि मैं ना 1 साल से अपना लैपटॉप में ना बिना इसको यूज़ किए कर रहा था, बिना मतलब इसके बिना यूज़ कर रहा था मैं कीबोर्ड। और बोलते हैं ना कि ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाहिए। और इसके फीचर्स कुछ ये हैं, देख सकते हैं 104 कीज, प्लग एंड प्ले, जो भी देख रहे हो ये पढ़ लो। और इसकी कीमत कितनी लिखी हुई है, 700 रुपये, और मेरे को मिले कितने में है, 450 से भी कम में। ऐसा कुछ इसका फ्रंट है। चलो ओपन करते हैं, यहाँ से ओपन किया। ओ भैया खुल गया। ये रहा अपना कीबोर्ड और साथ में माउस। कीबोर्ड की क्वालिटी तो मुझे मस्त लग रही है। पहले माउस की चेक करेंगे। सो गाइस, ये करीबन 1.5 मीटर तार दे रखी है। और ये रहा अपना माउस। आवाज आ रही होगी, सुनना है ना, माउस। चलो इसको भी साइड करते हैं। इसके बाद चलते हैं अपन इस पे। ओ भाई देखो, इसमें भी करीबन 1.5 मीटर की तार है। और ये USB केबल दे रखी है कनेक्ट करने के लिए। और सही बटन सब काम कर रहे हैं। अब ये जो बड़ा सा ये है 7, नुकसान हो गया, एक अंदर खाली। और ये है 7 इंचेस वाला ट्राइपॉड, तो ये अलग दे रखा है। ये मैंने दूसरा वाला है। और ये इसका बॉल हेड चेक करते हैं पहले इसको ओपन करके। ये तो पन्नी से अनरैप हो गया। उसके बाद इसकी क्वालिटी मेटल, ओह सच में भाई गजब है। देखो ये ओपन हो गया और यहाँ से इसको टाइट कर दो। ये हो गया टाइट। अब एक काम करते हैं, थोड़ा कैमरे को दूर करते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। कुछ मेरी हाइट 5.2 है और ये चला गया 7 फीट तक। शादी में देखा था मैंने ऐसा, लेकिन सोचा नहीं था यार कि कभी मैं भी खरीद सकूंगा। और भिश क्या AK-47। और आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, यहाँ पे एक नॉब दे रखा है जिसको हम ओपन करेंगे। हो गया भैया। इसके बाद इसमें हम वो लगा के दिखाता हूँ आपको, 1 सेकेंड। इसमें लगा के चेक करूँ क्या इससे क्या दिखेगा। चलो गाइस, इससे अब मैं क्या ही दिखाऊँ, कुछ ज़्यादा ही ऊपर हो गया मेरे से, तो मैं देख भी नहीं पाऊँगा उतना ऊपर चढ़ के। तो मुझे बहुत खुशी हो रही है, बहुत ज़्यादा। इसमें मतलब बहुत आने वाली वीडियोज़ में मैं इसी ट्राइपॉड का यूज़ करने वाला हूँ और आप लोगों को बताऊँगा कि कैसा है ये। और उस प्रोडक्ट पे मैं जो भी ट्राइपॉड का यूज़ भी आने वाली वीडियोज़ में करूँगा, बिकॉज ये वीडियो बहुत बड़ी हो चुकी है और मैं नहीं चाहता कि आप लोग बोर हो। इसकी क्वालिटी मस्त है, मेटल है और बहुत ही हल्का है। मतलब हल्के से कितना, वो 120 था ना, मेरे को लग रहा है ये 120 ग्राम है।
मुझे सच में बाय गॉड इतना हल्का लग रहा है ये। और ये मार्केट में आप लेने जाओगे ना तो 500 का ही होगा, क्योंकि मैंने लिया है तो मुझे 500 का ही बाहर मिल रहा था। और सिर्फ इसके साथ बॉलेट नहीं दे रहे थे, सिर्फ ट्राइपॉड का वाला माउंट दे रहे थे। तो फिर मैंने अमेज़ॉन पे चेक वेक किया, थोड़ा रुका तो खरीद लिया फाइनली। सो ये गाइस, कैसी लगी आज की वीडियो प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना, और अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स में ज़रूर इस वीडियो को शेयर करना और लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। और बहुत ही चीप रेट में मैंने इनको ख़रीदा है, आप भी ख़रीद सकते हो, और बहुत ही अमेजिंग चीज़ थी। तो चलो मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय, घर पे रहो, सेफ रहो। हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि अगली नेक्स्ट वीडियो भी अपनी अनबॉक्सिंग की आने वाली है ना। एक्साइटेड, अभी 2-3 वीडियो शायद से अनबॉक्सिंग ही होगी, तो जल्दी जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और मज़ेदार चीज़ों की अनबॉक्सिंग होने वाली है। तो चलो मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय, लव यू ऑल।